होता है। ड्राई कफ फॉर स्नीजिंग और अस्थमेटिक। सीडलेस मुनक्का, एक किशमिश आती है काली वाली, वो बीज वाली होती है, उसका बीज भी काम करता है, जिस जगह पे खाना है वो खा सकते हैं। और ये काली किशमिश बगैर सीड्स के होती है, इसको हम अंगूर जो बोलते हैं, सीडलेस अंगूर, उसमें से ये बनता है। मुनक्का है एड विद द ट्रेड। मिश्री उसके अंदर आप थोड़ी सी डालेंगे, उसके साथ जो है ना तवे के ऊपर आपने क्या करना है, मुनक्का डालना है, उसके ऊपर हल्का सा आपको काला नॉर्मल यानी लाल जो नमक आता है, वो उसको खुरासानी नमक बोलते हैं या रेड सॉल्ट बोलते हैं, वो उसके ऊपर मोटा मोटा डालेंगे, वो थोड़ा सा, और हल्की सी इसके ऊपर काली मिर्च डालेंगे और फिर तवा बंद कर देंगे। हल्का सा भून लिया आपने और उसको चबा चबा के खा लेंगी तो इससे भी अस्थमा कंट्रोल में आता है। ये सब होम रेमेडीज है। लेकिन आपको एक और बात बताऊं कि जब तक आपकी नाक सांस सही से नहीं देगी, कान की तरफ से ब्रीथिंग पुश नहीं होगी, तब तक लंग्स आपके प्रॉब्लम करेंगे। तो एक ऑलिव ऑयल ले ले, एक सब्जी मग्गा ले लें स्टील की देगची में, 2-4 जवे लहसुन की डालें, 2-4 लौंग डालें और 2-4 काली मिर्च डालें। धीमी आंच पे इसको पकने दें जब तक वो बिल्कुल राख ना हो जाए, जल जल के, बिल्कुल धीमी आंच पे। तो फिर उसको बंद करें, ठंडा होने पे आप इसकी बोतलें भर लें। अब यकीन करें बहुत काम आएगा आपको इसको।